हेलो, देसी दवा देसी इलाज में सभी भाइयों राम राम। आज हम माता जी से बात करवाएंगे जिनको 7 साल से लिकाड़ा की दिक्कत और खांसी की दिक्कत बहुत ज़्यादा रहा करती थी और इनका गांव है दोराड़ा। और हम इनसे बात करवा रहे हैं कितना इनको आराम है और कितने दिन की दवाई लेगी थी। बताइए माता जी। हेलो, 10 दिन की दवाई लेगी थी और एक दूसरा लेना आ रही सुन और मेरा बहुत आराम से 1 रुपये में थे और सबनी भरका रह रहा है यू ठीक साफ हो जाएगा। क्या क्या दिक्कत चला करती है आपको? मेरे गोड़ दवाई टिक्का लगवा दिन है फिर मेरे कब बंद हो जाता कब में कौन सा जाम हो जाती और फिर एक बार सांस आ जाता फिर दूसरे दिन फिर लगवाऊँगी और सर्द गर्म में लिकाड़ा और बेरा कौन के हो जाता है मैं सही सुनी। और खांसी किस तरह कितनी चला करती है आपको? खांसी खूब चला करती कोई के हो गया 2 दिन निकल गया तो और बाकी दिन नहीं निकला करता। रात तो निकलती को नहीं, रात में सारी रात बैठी रहती। माता जी बता रही हैं मैं 10 दिन की दवाई ले गई थी, अब दोबारा दवाई लेने आई हूँ। मेरा लिकाड़े की और खांसी की और सांस की दिक्कत रहा करती थी और मैं बीच के 1 आधा दिन लिकट जाया करता और 1 आधा दिन नहीं लिकड़ा करता, रात बैठ के काटा करती। खांसी इनको इतनी चला करती कि आदमी मरना हो जाया करता भीतर जैसे कालजा पाटन ना हो। और इनको 10 दिन की दवाई दी थी हमने तो आज इनको 70% आराम हो चुका है। अब कोई खांसी नहीं आती, ना कोई इनको टिक्का लगवाना पड़ता है और अब आपके सामने ही है ये, यानी 70% बिल्कुल ओके ही है। 30% रह रही है थोड़ी बहुत हल्की हल्की खांसी, वो भी हल्की 1 महीने का इलाज हम और देंगे और वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ना आगे कभी इनको लिकाड़े की दिक्कत आएगी और ना खांसी की दिक्कत आएगी। और इनका दोराड़ा गांव है। हम ऐसा कोई भी मरीज हो जिसको ऐसी दिक्कत हो, सांस की दिक्कत हो, निमोनिया की दिक्कत हो या पुराने से पुराने नज़ले की दिक्कत हो या गर्म सर्द की दिक्कत हो तो हम उनका 100% स्थायी इलाज करते हैं। हमारा गांव है गढ़ी, तहसील आसी, जिला हिसार। कृपया यह वीडियो आगे से आगे शेयर जरूर करना भाइयों। सबसे बड़ा धर्म मानव की सेवा ही है। अगर मानव की सेवा नहीं होगी तो वो कोई कार्य नहीं कर सकता। इसलिए सभी भाई ना हाथ जोड़ के निवेदन है हमारी यह वीडियो आगे से आगे शेयर जरूर करें। धन्यवाद।